हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से जो कफ और साथ में वाटरी वाइट डिस्चार्ज की जो प्रॉब्लम होती है, नोज से लगातार पानी जैसा बह रहा होता है कफ, तो उस चीज़ का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। कफ में ये जैसे ज़ुकाम काम हो सकता है। ज़ुकाम के साथ क्या होता है कि नाक बहरी होती है, जैसे पानी की तरह बहरी होती है, सफ़ेद बिल्कुल पानी की तरह, और आंखों से भी पानी निकल रहा होता है। इतना तगड़ा कफ हो जाता है ये ठंडी के सीज़न में, क्योंकि ऐसा हुआ है कुछ जगह में पहाड़ी इलाकों में जो है बर्फ़ गिरी है और फिर ठंडी हवा चल रही है। जब बर्फ़ गिरी है तो पिघल रही है, तो ठंडी हवा चल रही है, और अचानक से दिन में जो धूप भी आ जा रही है, जब ठंडा गर्म हो जा रहा है, फिर लोगों की थोड़ी सी लापरवाही हो रही है, ठंडे में ऐसे ही निकल जाना, फिर हवा लग जा रही है। कुछ लोगों की बॉडी में ऐसा होता है कि हल्की सी ठंडी हवा भी महसूस लग जाने से ज़ुकाम तगड़ा हो जा रहा है, और फिर लोग डर जा रहे हैं, कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि कौन सा हो, कहीं वायरस तो नहीं हो गया, वायरस तो नहीं हो गया। तो इससे उसको कोरिलेट ना करिए, क्योंकि ये जो हो रहा है कफ का अलग हो रहा होगा, क्योंकि इस टाइम सीजनल की वजह से हो रहा है, ठंडा गर्म मौसम हो जा रहा है, ठंडा हो जा रहा है तो ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा हो जा रहा है। ऐसे में जैसे पानी, कुछ लोग क्या करते हैं ज़रूरत से ज़्यादा गर्म पानी पीना, और कभी कभी ध्यान नहीं देते हैं कि जो नॉर्मल वाटर पीना चाहिए। कुछ बूढ़े लोगों में तो चलो ये बात अलग होती है कि वो लोग नहीं पी पाते हैं, तो उनके लिए तो गर्म पानी, गुनगुना पानी पीना चाहिए, मगर बहुत तेज़ गर्म नहीं पीना चाहिए ठंडी के सीज़न में। नॉर्मल टेम्परेचर का पीने चाहिए, जो हल्के से ठंडक टूटा हुआ होता है जिसको कहते हैं। और ज़रूरत से ज़्यादा चाय ना पीजिएगा, ज़रूरत से ज़्यादा कॉफ़ी भी ना पीजिएगा, जितनी चाहिए बस उतना काफ़ी है। और लोग इस ठंड के मौसम में काढ़े पे काढ़ा भी बना के पी रहे, तो देखिए ऐसा ना करिए, जितनी लिमिट होती है उतना लीजिए बॉडी के लिए, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा काढ़े भी जो होता है बॉडी के अंदर से तो गर्मी बना रहा है, और बाहर से बॉडी पे ठंडी हवा लग रही है, तो बॉडी का टेम्परेचर बहुत तेज़ी से ऊपर भी जाएगा, बहुत तेज़ी से नीचे भी आएगा, तो वो देखिए डेंजर हो जाता है, क्योंकि जाके ब्रेन में इफेक्ट कर रहा होता है। तो एक बार काढ़ा पी लिया ठीक है, चाय थोड़ी कम पीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं पीजिएगा, ठीक है, लिमिट में। उसकी जगह सादा पानी पी लीजिए, ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि सादा पानी क्या होता है, सादा पानी गुनगुना पी लीजिए, उससे ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा हो जाएगा। अगर ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा नहीं होगा तो आपको प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगेगी। फिर क्या होगा, बॉडी के अंदर कफ बनने लग जाएगा। कफ बनने की वजह से बॉडी के अंदर सूजन भी आएगी, और लंग्स की प्रॉब्लम भी हो सकती है, और खांसी भी होगी, और फिर खांसी ज़्यादा होने लगती है तो फिर रातों को नींद नहीं आती है, कभी पानी इतना बह रहा होता है, तो ये सब चीज़ें हो जाती है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि जो चीज़ भी लिमिट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक ठाक होना चाहिए। और कपड़ों पे ध्यान दीजिएगा, कपड़े जो है सही पहनिए, ढक के रखिए, और बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े ना पहनिएगा, ठीक ठाक रखिएगा, ठीक है। और अगर सिर पे भी कवर कर रहे हैं तो बहुत टाइट ना पहनिएगा। अभी जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ आपका, जो बहुत तेज़ नाक बह रही है, आँखों से पानी बह रहा है, ज़ुकाम बहुत तगड़ा हो रहा है, और साथ में खांसी भी हो रही है, और सांस लेना मुश्किल हो रही है, नाक से मुंह से सांस लेना पड़ रही है, क्योंकि क्या होता है जब ज़्यादा ज़ुकाम हो रहा होता है तो नाक में ब्लॉकेज आने लगती है, यानी नाक से सांस की जो नली होती है उसमें रुकावट होने लगती है, और फिर वो लोग नाक से सांस नहीं ले पाते, और फिर क्या होता है मुँह से सांस लेना पड़ता है। तो देखिए इस चीज़ का भी ट्रीटमेंट आयुर्वेदिक के पेशे में पॉसिबल है, नेचुरल, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की। पेपर टेप की किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। हाफ इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई वैसा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स करा है उन्हें ये पता है कि आयुर्वेदिक के पेशे में यूज़ होती है ब्योल मैग्नेट। ये देखिए एक तरफ से वाइट होती है, एक तरफ से येलो होती है, टोन सीडेड का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये ब्योल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के पेशे पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए और बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के पेशे पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके, बैलेंस कर सके। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ, नहीं, अब जिनके पास मैग्नेट नहीं है पहले वो समझ लीजिए। जिनके पास मैग्नेट नहीं है, जब तक अरेंजमेंट करना चाह रहे हैं तो वो लोग जो है मेथी दाना यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मेथी दाना ये फेनुग्रीक सीड्स कहलाता है। ये वही दाने हैं जो खाए जाते हैं, हर घर में मिल जाता है, खाने वाले हैं, ये उनका काम होता है प्रेशराइज करना। मेथी दाने का काम होता है प्रेशराइज करना, और अगर दिन में लगा रखा 2-3 बार गीला हो गया तो उसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। क्योंकि मेथी दाने को डेली नया सीड्स लगाना पड़ता है, और जो ब्योल मैग्नेट होती है आपकी लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है। तो ब्योल मैग्नेट आपकी लाइफ टाइम रीयूजेबल होती है, मेटेलिक होती है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता गीले होने से, बस ध्यान रखना पड़ता है निकल के ना गिरे। मेथी दाने के साथ ये होता है कि मेथी दाना अगर गीला हो गया तो उसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए, और डेली जब लगाते हैं तो पुराने मेथी दाने को फेंक दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। ब्योल मैग्नेट को नहीं करिएगा, इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब जो पॉइंट मैं बताने जा रही हूँ TCM के बताने जा रही हूँ, जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग तो समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा।
TCM बियॉन्ड मेरिडियन का चार्ट आपको ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर इजीली मिल जाएगा। TCM बियॉन्ड मेरिडियन के अकॉर्डिंग पॉइंट हाथों में आता है, बल लेटर आगे पीछे कम ज़्यादा हो सकते हैं, डिजीज़ और कंडीशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है, ठीक है। क्योंकि अगर जिन लोगों को जुकाम होता है उन लोगों को कफ के साथ साथ क्या होता है, कॉन्स्टिपेशन भी हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो उसके पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे। अभी मैं कॉन्स्टिपेशन का नहीं बता रही हूँ, क्योंकि क्या होता है बॉडी का फ्लूइड्स नाक से और आंखों से ज़्यादा बह रहा है तो बॉडी में ड्राइनेस आने लगती है और स्किन भी बहुत ड्राई होती है, स्किन में भी क्रैक आने लगता है। और जो TCM बियॉन्ड मेरिडियन का चार्ट आपका ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर ईजिली मिल जाएगा। TCM बियॉन्ड मेरिडियन पे जो पॉइंट है उन पे या तो बियॉन्ड मेरिडियन लगेंगे या फिर मेथी दाना, कलर नहीं लगाइएगा, ठीक है, लोकेशन समझिएगा। ये हमारी इंडेक्स फिंगर है। इंडेक्स फिंगर में देखिए थंब की तरफ लंग्स की मेरिडियन चलती है, तो एक पॉइंट तो अपर जॉइंट पे है, ये जॉइंट पे कहलाएगा लंग्स का 9 पॉइंट। फिर एक पॉइंट छोड़िएगा, दूसरा पॉइंट जो मिडिल जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो पॉइंट आ जाएगा लंग्स का 7, LU7 LU9, 2 पॉइंट ये हो गए। फिर रिंग फिंगर मिडिल फिंगर से सीधी एक लाइन रिस्ट के मिड तक चलेगी, तो ये पॉइंट यहाँ पे देखिए ये CV का 6 है, कंसेप्शन ऑफ वेसल का 6 पॉइंट है। और ये वाला उठा हुआ हिस्सा और ये वाला उठा हुआ हिस्सा, इनके बीच में ये गड्ढा जैसा आता है, ठीक है, डीप इम्प्रेशन आता है। तो यहाँ पे ये पॉइंट आ जाता है CV का 12, CV का 6 है और CV का 12 है, कंसेप्शन वेसल का 6, कंसेप्शन वेसल का 12, 4 पॉइंट आगे हो गए। फिर देखिए मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर में मिडिल जॉइंट में इंडेक्स फिंगर की तरफ जो जॉइंट का लोकेशन आएगी तो ये स्टमक का 36 पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। फिर ये देखिए थंब का लोअर बेस है, जिस पेशेंट का लगा रहे हैं जिसको प्रॉब्लम है तो उसकी 2 उंगलियाँ, ये इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर को दोनों मिलाइए और लोअर बेस ऑफ थंब के ऐसे रखिए। फिर देखिए यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा इसके आगे, तो ये जो मिड में थंब के बीच में देखिए गड्ढा जैसा है, तो इस वाली एरिया में जो ये चलता है गवर्निंग वेसल का पॉइंट चलता है, तो GV12। और जो ये बोन उठी हुई है इंडेक्स फिंगर की तरफ गोल गोल सी, इस वाली हड्डी पे पॉइंट आ जाता है UB का 13, तो यूरिनरी ब्लैडर का 13 है, गवर्निंग वेसल का 12 है। इन सब पॉइंटों को टोन करना है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अभी मैं बता दे रही हूँ एक पॉइंट आके, ये टोन करने के लिए देखिए बियॉन्ड मैग्नेट पेपर टेप में से दिखनी चाहिए वाइट, और जो स्किन पर टच होना है वो येलो टच होना है। तो ये देखिए ये कर दिया है टोन करने में देखिए मैग्नेट वाइट दिख रही है, वाइट विजिबल हो रही है दोनों हाथों में जितने पॉइंट। तो देखिए ये पॉइंट को कर दिया है टोन करने में देखिए वाइट विजिबल हो रही है। अब इस हाथ में देखिए मैंने कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं करा है, मैं इस हाथ में आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा रही हूँ। तो जिनके पास बियॉन्ड मैग्नेट है वो लोग बियॉन्ड मैग्नेट लगा लीजिए दोनों हाथों में, जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना लगा लीजिए। जब मेथी दाना पहली बार लगाया जाता तो इस तरह से 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा, और जब भी टाइम मिले मेथी दाने वाले को प्रेशराइज कर लीजिएगा। 10 से 12 घंटे लगा कर रखिए, डेली लगाइए जब तक कि आपकी ज़ुकाम की परेशानी ख़त्म ना हो जाए और तब तक कि आपके लंग्स को सही से बैलेंस ना हो जाए। अगर इसके अलावा फीवर भी है तो पॉइंट अलग से ऐड ऑन कराए जाएंगे, वो डिसाइड कराया जाएगा कि कौन सा टाइप का फीवर है, क्योंकि फीवर अलग अलग टाइप के होते हैं। क्योंकि इस मौसम में फीवर भी आ रहा है, साथ में थ्रोट इन्फेक्शन यानी टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम भी आ रही है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो वो पॉइंट अलग से ऐड ऑन कराए जाएंगे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेदिक के पेशे से सभी तरह के डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती, बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, बेल आइकन में ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा। जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। थैंक यू, टेक केयर फ्रेंड्स। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। मैं आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर प्रशिक्षक है, हल्द्वानी नईदान डिस्ट्रिक्ट से बोल रही हूँ। जो लोग हल्द्वानी रहते हैं वो लोग डायरेक्ट सेंटर विजिट कर सकते हैं, बाकी लोग ऑनलाइन कंसल्ट कर लीजिए जो हल्द्वानी से बाहर के लोग हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और सी यू नेक्स्ट टाइम, थैंक यू।